आपने कभी रात के सन्नाटे में अचानक डिड यू डू इट जैसी आवाज सुनी है? कई लोग इसे इंसान की आवाज समझकर चौंक जाते हैं, लेकिन असल में यह है रेड वाटर्ड लैपविंग, जिसे भारत में टिटिहरी कहा जाता है। यह पक्षी अपनी तेज अलार्म जैसी कॉल के लिए मशहूर है, जो दिन ही नहीं बल्कि रात में भी साफ सुनाई देती है। लेकिन इसकी असली खासियत इसकी आवाज नहीं, बल्कि इसकी जबरदस्त सर्वाइवल स्ट्रैटेजी है। यह पक्षी पेड़ों पर नहीं बल्कि सीधे जमीन पर अंडे देता है, बिना किसी घोंसले के। इसके अंडों का रंग और पैटर्न मिट्टी